देश में जहां बाढ़ से हाहाकार मचा हुआ है, लोग हताश व परेशान हैं, वहीं लखीमपुर खीरी में भी बाढ़ व कटान से लोग पीड़ित हैं। इससे निजात पाने के लिए आज करीब 3 दर्जन लोग जल समाधि लेने के लिए नदी में उतर गए। सुबह से नदी में घुसे ग्रामीण के साथ महिलाएं भी थी। इनकी एक ही मांग है कि उनके घर पानी में डूब चुके हैं और वहां जाने का कोई रास्ता नहीं है। आइए आपको दिखाते हैं कि बाढ़ से पीड़ित शख्स ने क्या कहा। कटान के लिए जो है कहा गया था, उसको सोचना नहीं मिली, इसलिए हम लोग गंगा जी में गए थे। और यहाँ पे फिर 4 बजे एसडीएम साहब ने आया है और उन्होंने आश्वासन दिया है कि रास्ता सही कराएंगे और नदी बाढ़ के लिए कोई व्यवस्था कटान के लिए करेंगे। इसीलिए हम लोग कल के लिए और इंतजार कर रहे हैं। परसों फिर जो अच्छा लगेगा वो हम लोग फिर करेंगे। और मरीज अगर बीमार हो जाता है तो रास्ते कोई नहीं है, अगर दवा लेने हम लोग जाएँ, गाँव से अपनी सामान भी नहीं निकाल सकते। इतना अच्छा, रास्ते की बहुत समस्या है। रास्ते की बहुत बड़ी समस्याएं हैं। आप लोगों के लिए रास्ते की ज्यादा दिक्कत है। रास्ते की ज्यादा दिक्कत है। सामान हमारी लोगों की सब गंगा जी में जा रही है। अच्छा, घर आप लोगों के कट चुके हैं? हाँ, कट चुके हैं। जमीन बचाने के लिए। SPN 9 न्यूज के लिए लखीमपुर से संजय गुप्ता की रिपोर्ट।